लोग देखिए इसमें फ्लोट पिन डाले इसमें, ये वाला, ये यहाँ से पेट्रोल लीकेज कर रहा था यहाँ से, और इसको डाल दिए हैं। डालने के बाद देखते हैं कि इसमें पेट्रोल निकल रहा है कि नहीं निकल रहा है। ये भी यही खराब था, ठीक है। यहाँ से ये पाइप लगा दिया दूसरा वाला, और ये है पेट्रोल पाइप वाला, इधर चूक है, इसको लगा के कस दिया। बाकी सब उसके बाद देखते हैं, ठीक है।